पुरानी डायमंड रिंग को नए जैसा कैसे करें। नमस्ते, मैं हूं हेमंत ठाकर, आपका डायमंड एक्सपर्ट ऑलवेज वेल से। इस रिंग को मैंने इस रिंग में कैसे कन्वर्ट किया इसके बारे में बात करने जा रहा हूं, जिसमें आप देख सकते हैं कि ये कस्टमर ने जब भेजी तब इसमें ये डायमंड मिस है और इसमें हम लोगों ने इसको जोड़ के एक पूरी डायमंड को फिनिश किया है, ये बताने जा रहे हैं। तो ये कस्टमर घाटकोपर से है, उनके पास में ये रिंग स्टोन कैसे निकल गया और घूम गया उनके पास से। तो हमने बाकी के सब डायमंड को चेक किया कि क्या साइज के डायमंड्स है और क्या क्वालिटी के हैं। उसमें से हमने हमारे पास जो होलसेल सप्लायर से जो सप्लाई होता है मैन्युफैक्चर से, उसमें से एक डायमंड को तराशा काफी स्टोन्स में से और उसमें सेट किया। साथ ही साथ हमने देखा कि उसके जो प्रॉन्ग्स होते हैं वो भी वीक हो गए थे यूज करने से। तो हमने उसे फैक्ट्री में उसको सब हर एक प्रॉन्ग को फिक्स किया है ताकि फ्यूचर में दूसरे कोई स्टोन्स ना निकले। दूसरे स्टोन्स यानी डायमंड्स, अगर डायमंड्स और लूज करते हैं इसका मतलब आपका और नुकसान हो रहा है। तो काफी किफायती बजट में हमने उनको ये काम करके दिया है। किफायती इसके लिए क्योंकि हर डायमंड को एक होलसेल मैन्युफैक्चर से सप्लाई किया गया है, जो है भारत डायमंड बोर्ड्स में स्थापित, जो है बीकेसी में, जहां विश्व के 10 में से 9 हीरो का उत्पादन होता है। और हमारी एक्सपर्टीज से उन्होंने एग्जैक्ट क्वालिटी पाई। तो किफायती और एक्सपर्टीज, बेटर क्वालिटी सिर्फ हमारे थ्रू पॉसिबल है ये चीज। तो ये है 7 से 10 वर्किंग डे में कर सकते हैं हम चीज। अगर आपके पास कोई पुराना दागिना है, उसे नए जैसा बनाना है, या उसमें से कोई डायमंड्स मिस है जिसको जोड़ना है आपको, तो आप हमारे संपर्क में आइए। हम ये चीज का ऑफर आपको देते हैं। हम जेमन ज्वेलरी एक्सपर्ट प्रमोशन काउंसिल के मेंबर्स हैं और हमारी एफिलिएशन न्यूयॉर्क, हांगकांग, दुबई, लंदन जैसे शहरों में भी है, ताकि आपको पता चले आप एक सही जगह से ये काम कर रहे हैं। तो अगर ऐसी कोई चीज बनानी है तो हमें आपके रिक्वेस्ट का इंतजार होगा। धन्यवाद।